गुजरात से हेतल, स्वागत है आपका। हाँ मैम, मुझे वैद्य से बात करनी है। जी करिए। जी आदाब, बताइए क्या सवाल है आपका। मुझे खांसी का प्रॉब्लम है, अभी 2 दिन से हो रही है। तो मुझे खांसी का घरेलू नुस्खा चाहिए। जी 2 दिन से खांसी वाले तो कभी हमें बात नहीं करते, लेकिन आपका एहसान कि आपने हमें फ़ोन किया। आपके किचन में एक चीज़ पाई जाती है जिसको कहते हैं पीपलें। ये गरम मसालों की ज़ात की है। 1-1.5 इंच की लंबी बड़ी खूबसूरत सी फाइल है। पीपलें, आप लिख लीजिए पीपलें। अगर आपको नहीं पता तो आपके घर में किसी और को पता होगा। अब ये पीपल आधी तोड़िए दांत से और इसको मुंह में रखिए, थोड़ी देर घुमाते रहिए, चूसते रहिए, फिर ये नरम हो जाएगी। फिर इसे चबा के खा लें और 1 गिलास गर्म पानी पी लें। ऐसा आप दिन में 2 बार कर सकते हैं। आप देखेंगे कि 2 दिन की खांसी 2 दिन में भी ठीक होना मुमकिन है।